हेलो दोस्तों, आज हम बाथरूम में गीजर की लाइन का फॉल्ट सही करने हैं। वाह, अमेजिंग फॉल्ट। छोटी सी गलती बहुत बड़ा नुकसान। तो आप लोग से यही मेरा रिक्वेस्ट है, कहना है कि ड्रिल मारें ध्यान से, नहीं तो छोटी सी गलती बहुत बड़ा नुकसान। ड्रिल ध्यान से मारें। थैंक यू फॉर माई वॉचिंग।